एवरीवन, तो आज हम बनाने जा रहे हैं मज़ेदार पिन व्हील्स। इसके लिए हमें चीज़ चाहिए 1.5 कप मैदा, इसमें डालेंगे 1 चुटकी अजवाइन, 1 चुटकी नमक, थोड़ा सा घी डालेंगे 2 चम्मच और इसको इस तरह से एक मुट्ठी बननी चाहिए मैदे की। मिक्स करने के बाद पानी डालकर गूंद देंगे, सख्त हो गूंद देंगे और इसे 10 मिनट के लिए स्टे देंगे। यहाँ कुछ मसाला जात लेंगे, स्पाइसेस के साथ आलू ले लेंगे, इनको अच्छे से मिक्स करेंगे। 2 चम्मच डालेंगे कॉर्नफ्लोर, अच्छा सा मिक्स करेंगे। कॉर्नफ्लोर घी में इसको ख़राब नहीं होने देगा बिल्कुल भी आलूओं को। ये देखिए जी, अब पेड़ा बना लेंगे, अच्छा सा बेल लेंगे, इसके ऊपर ये लगाएंगे जी आलू का पेस्ट और बस इसको अच्छे से रोल कर देंगे। इस तरीके से गोल गोल घुमाकर छुरी से एहतियात से नरमी से काटना है वरना ख़राब हो जाएंगे। और बस फिर इसकी शेप थोड़ी सेट करने के बाद उंगलियों की मदद से अच्छा सा प्रेस करेंगे। ये देखें, ये तैयार है। इस तरह बनाकर रखते जाएंगे। घी का टेम्परेचर बिल्कुल नॉर्मल होना चाहिए, पहले गर्म कर लें, उसके बाद हल्की आग पर इसको फ्राई करें। क्रिस्पी और क्रंची बनकर तैयार हो जाएंगे। मज़े उड़ाएं केचप के साथ।